थरवाई क्षेत्र के पड़ीला हवाई अड्डे पर 50 साल बाद हवाई जहाज उतारकर रिहर्सल किया गया। आज सुबह 6:30 पर दिल्ली से उड़ान भरकर KC 3806 हवाई जहाज जब थरवाई क्षेत्र में स्थित पड़ीला हवाई अड्डे पर सुबह 9 बजे जैसे ही वायुसेना के ग्रुप कैप्टन चालक सिद्धार्थ गोपी मोहन ने जैसे ही पड़ीला की हवाई पट्टी पर जहाज को लैंड किया, वहां पर पहले से ही मौजूद एयरफोर्स के अधिकारियों ने जहाज को सफलतापूर्ण उतारने की सराहना की और उसके बाद एयरफोर्स के कमांडेंट राजेश आईसरन ने बताया कि कैसे रनवे पर उड़ान भरी जाती है और आपातकालीन स्थितियों में एयरफोर्स के जवान अपने साथियों को घायल अवस्था में इलाज के लिए क्या व्यवस्था की जाती है, रिहर्सल करके बताया और जवानों को समझाया कि उस वक्त जब जवानों पर ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है तब कैसे धैर्य पूर्वक होकर जवानों की मदद की जा सकती है। एयरफोर्स के बिग कमांडर अरविंद सिन्हा ने बताया कि यह वायुसेना का हवाई जहाज 15 टन का वजन उठा सकता है। इस हवाई जहाज में 90 से 120 तक एक साथ यात्री यात्रा कर सकते हैं। इसके पहले यह हवाई जहाज लद्दाख माचुका में लैंड कर चुका है। देखिए, वर्ल्ड वॉर 2 तक ब्रिटिश ने ये एयरफील्ड यूज किया था, उसके बाद इसको इस्तेमाल नहीं किया गया है एक्सेप्ट फॉर इमरजेंसी लैंडिंग जो हमारे ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट करते थे। लेकिन आपका जो प्रश्न है कि फिर इसको क्यों आपने एक्टिवेट किया है, तो एक तो है कि सपोजिंग इलाहाबाद एयरफील्ड को बॉम्ब किया गया है एंड बहुत कैजुअलिटीज हैं, तो हमें एयरफोर्स को खाली एक स्ट्रिप चाहिए, चाहे वो अबैंडन्ड लैंडिंग फील्ड हो, एक्सप्रेस हो, जो हमने पिछले साल किया था यही C-130 के साथ, हम कहीं भी लैंड कर सकते हैं एंड मास 100 की तादाद, हजारों की तादाद में कैजुअलिटीज को हम प्रॉपर्ली इवैक्यूएट करके जान बचा सकते हैं। कितने साल बाद यहाँ पर ये तो पहली बार मेरे ख्याल से इतना बड़ा जहाज तो पहली बार यहाँ लैंड किया है। 1950s में हरिकेन बॉम्बर्स यहाँ से ऑपरेट होते थे, वर्ल्ड वॉर 2 में, सॉरी, तो उसके बाद कभी कुछ नहीं हुआ है। क्या कभी अगर इस तरह की इमरजेंसी हुई तो इसका इस्तेमाल हो सकता है? जी हाँ, अभी एक आपके ही रिपोर्टर कोई मुझसे पूछ रहा था कि कुंभ के टाइम में ऐसा कुछ हो सकता है, तो इलाहाबाद तो है ही, लेकिन अगर जरूरत पड़े तो क्यों नहीं। AVM राजेश सर। रिहर्सल करने के बाद हवाई जहाज 9:45 पर लखनऊ के लिए लैंड कर दिया गया। इस मौके पर एयरफोर्स और CRF ग्रुप के अधिकारी भी मौजूद रहे हैं। अर्थ 24 के लिए वीडियो जर्नलिस्ट रोहित शर्मा।